आज हम आपको बताएंगे कि रैम कैसे चेंज की जाती है। i3 में, i5 में, तमाम सीरीज़ में रैम इस तरह चेंज की जाती है। आप चेक करें। फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल आपने केयरफुली कवर अप ओपन करना है। ये आप ऊपर कर लें इजीली। इसका ये इसलिए कि कोई मसाइल पैदा ना, कोई चीज़ ना टूटे, आप आराम से रैम लगा सकें। कोशिश करें सबसे पहले इसकी क्लिप ओपन करें, क्योंकि